बड़ी चर्बी है तुम दोनों में, अभी तक यहीं बैठे हो। गाड़ी में बैठो दोनों। वारंट लाया, गवाह है। I got supplies. कोई रवे न रवे मेरे नाल बस यार मेरे बचाई सडियारियां नजर न लग जा। अफजल, तू सिगरेट पीना छोड़ दे यार, ये बहुत खराब होती है। बताओ, बोल भी कौन रहा है मुझसे जो खुद मुझसे ज्यादा सिगरेट पीता है? कौन पीता है? किससे बात कर रहा है? आजकल तेरे दोस्त नहीं नजर आ रहे। आजकल ये जो खाली है। मैंने तो खुदा माना। भूख लगी है भाई, कुछ चल चल निकल चल। सुन, शुक्रिया भाई। क्यों दे दिया बे? भाई कोई कुछ मांगे तो दे देना चाहिए। शुक्र करो उस खुदा ने तुमको देने वाला बनाया है, मांगने वाला नहीं।